चलो आगे बोरवेल ट्रक लग के बोर करने। जमीन खोद देंगे मात की। साला हमेशा गंदी बात करेगा। जब अरे सेठ यहाँ सोकर क्या देख रहे हो? उधर पाइप खत्म हो गया, पाइप लाओ ना। अबे तो तुमको मैंने क्या झक मराने के लिए रखा हूँ क्या? अपना काम देखो, उधर जाओ। तुम्हारे खेत में ट्रैक्टर लाता था जुताई करने के लिए तो मेरी ट्रैक्टर फंस जाती थी। अभी बोरवेल लाए बोर करने के लिए तो साला पानी क्यों नहीं निकल रहा है? तुम्हारा खेत और तू दोनों पनौती है। बे अंधे, देख मेरे खेत में पानी निकल गया। मैं पनौती नहीं हूँ, तू पनौती है। देख मेरे खेत में पानी निकल गया।